दोस्तों अगर अपने किचन में फ्राइंग पैन के करीब खड़े होकर कभी ये सोचा है कि ये तेल जो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ कहीं मेरे दिल को डीप फ्राई तो नहीं कर देगा तो ये वीडियो आपके लिए दोस्तों मैं हूँ डॉक्टर एसन और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल डॉक्टर एसन हेल्थी हमेशा जहाँ सेहत है हमेशा डॉक्टर साहब एक बात बताए ये जो मैं तेल में पकौड़े डाल रहा हूँ ना ये तेल मेरे जिस्म के लिए ज्यादा खतरनाक है या मेरी बीवी की नज़रें जो देख रही हैं कि मैं कितने पकौड़े खा रहा हूँ दोनों ही खतरनाक हैं मगर एक बात है कि बीवी से बचना तो आसान है लेकिन तेल से बचना बहुत ही मुश्किल है दोस्तों आज हम उन तेलों के बारे में बात करेंगे जो डीप फ्राई के लिए महफूज हैं क्योंकि तेल सिर्फ खाने का जायका नहीं बढ़ाते बल्कि ये आपकी सेहत का फैसला भी करते हैं खाना पकाने के वो तेल जिनसे आपको परहेज करना चाहिए वो गैर से शदा तेल एनसेचेड हैं, जो गर्म होने पर गैर मुस्कम एनस्टेबल हो जाते हैं और बहुत जल्द ऑक्सीडाइज हो जाते हैं ऑक्सीडेशन का मतलब है कि जब तेल को गर्म किया जाता है तो इसमें ऐसे केमिकल्स पैदा होते हैं जो आपके खलियात में मौजूद प्रोटीन और बी को नुकसान पहुंचाते सोया तेल कैनोला तेल मकई का तेल रोई के बीजों का तेल सूरजमुखी के बीजों का तेल और मूंगफली का तेल ये सभी तेल इसी टाइप के होते हैं जब आप इन गैर से शदा तेलों को गर्म करते हैं पर डीप के लिए तो एक दर्जा हरारत आता है जिसे स्मोक कहते हैं यानी वो दर्जा हरारत जिस पर तेल जलना शुरू हो जाता है और जहरीले केमिकल्स पैदा करने लगता है इनमें से किसी भी तेल को स्मोक पौंड तक गर्म करने पर एक कीमियाई मरकब बनता है इस मरकब का नाम थोड़ा मुश्किल है ए एल ओ पी एडवांस्ड लिपिड ऑक्सीडेशन एंड प्रोडक्ट। ये जहरीले केमिकल्स का एक ग्रुप है जो आपके दिल के लिए नुकसानदेह हो सकता है तहकीक के मुताबिक ये बाज अकसाम के कैंसर का खतरा भी बढ़ाते हैं ये केमिकल्स जिसमें आटोफिजी के अमल को सुस्त कर सकते हैं आटोफिजी हमारे जिस्म का एक फितरी अमल होता है जिसमें जिसम खराब सील्स और प्रोटीन्स को रिसाइकिल करता है खासतौर पर माइटिक आटोफिजी के अमल का सुस्त होना जिस्म के लिए खतरनाक होता है अब बात करते हैं डीप फ्राईंग के लिए बेहतरीन तेल कौन से हैं। डीप फ्राइंग के लिए तेल के तीन अहम मैार होते हैं नंबर एक हाई स्मोक पौंड यानी ऐसे तेल जो जल्दी ना जले। नंबर दो स्टेबल फैट कॉम्पोजिशन यानी ऐसे तेल जो गर्म होने पर खराब ना हो नंबर तीन न्यूट्रल फ्लेवर ऐसे तेल जिनसे खाने का जायका ना बिगड़े मैं आपको डीप फ्राइंग के लिए बेहतरीन तेल बता रहा हूं आप उनमें से कोई भी तेल डीप फ्राइंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं नंबर एक नारियल का तेल अपाम ऑयल अगर आपको पाम ऑयल पसंद नहीं तो कोई हर्ज नहीं आप इसे इस्तेमाल ना करें आप सिर्फ नारियल का तेल इस्तेमाल करें नंबर दो टेलो टेलो यानी गाय की चर्बी लो एक ऐसी चीज है जिसे हमारे बुजुर्ग पुराने जमाने में तुलने के लिए इस्तेमाल करते थे लेकिन फिर बाजार में रंगीन तेल आया और उसका इस्तेमाल खत्म हो गया ये विटामिन बी तीन और नाइसिन से भरपूर होता है और डीप फ्राई के लिए एक अच्छी मुस्तकम चिकनाई है आप इसे डीप फ्राई के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं नंबर तीन देसी घी आप डीप फ्राइंग के लिए देसी घी इस्तेमाल कर सकते हैं ये चर्बी की खालिश शक्ल है जो मक्खन को छान कर बनाई जाती है इस अमल में चर्बी के अलावा तमाम दूसरी चीजें अलग हो जाती हैं और आखिर में आपको खालिश शक्ल में घी मिलता है लिहाजा ये डीप फ्राइंग के लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन है नंबर चार जैतून का तेल आलिव ऑल अगरचे जैतून के तेल में गैर से चिकनाई होती है लेकिन अगर आप इसे डीप फ्राई के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इसका दर्जा हरारत 200 डिग्री से नीचे रखें यानी हल्की आंच पर भूनें। क्योंकि अगर दर्जा हरारत बढ़ जाए तो जैतून का तेल भी गैर मुस्कम हो जाता है जब इन तेलों को गर्म किया जाता है तो इनमें खतरनाक मरकबात नहीं बनते इसलिए ये तेल ज्यादा महफूज होते हैं ये तमाम तेल जल्दी अक्साडाइज नहीं होते हैं और गर्म होने पर भी नुकसानदेह नहीं होते चंद साल कबल आलमी इदारा सेहत की जानब से आलमी अमवात के अदाद व शुमार का एक चार्ट सामने आया था इस चार्ट में पूरी दुनिया में होने वाली अमवाद का डेटा शामिल था चार्ट में सबसे ऊपर मोटापा ओबिसिटी है मोटापे की वजह से होने वाली अमवात की शरा तिरानवे फीसद है इसका मतलब है कि मोटे शख्स के जल्द मरने के इम्कान तिरानवे तक बढ़ जाते हैं दूसरे नंबर पर सिगरेट नोशी है सिगरेट नोशी से होने वाली अमवात की शराब अस्सी फीसद है तीसरे नंबर पर सब्जियों का तेल यानी वेजिटेबल ऑल है सब्जियों के तेल से होने वाली अमवात की शराब बासठ फीसद है जिसका मतलब है कि उन तेलों के इस्तेमाल से जल्द मरने के इम्कान बासठ फीसद तक बढ़ जाते हैं तो डेटा आपके सामने है इस वीडियो को देखने के बाद भी अगर आप उन तेलों का इस्तेमाल कम नहीं करेंगे तो ये लिए नुकसानदेह साबित होगा मैंने डब्ल्यू एच ओ का ये डेटा आपके साथ शेयर किया है आप इसको देखकर समझ सकते हैं कि वेजिटेबल ऑल्स का इस्तेमाल आपकी सेहत के लिए कितना नुकसानदेह हो सकता है दोस्तों बीमारी के बाद अगर आप सूप पी सकते हैं उबली हुई सब्जियां खा सकते हैं तो फिर ये भी मुमकिन है कि आप बीमारी से सेहत याब जाएंगे दोस्तों सेहतमंद चिकनाई जैसे मक्खन देसी घी जैतून का तेल चूंकि ये महंगे हैं इसलिए आप उनका इस्तेमाल कम करेंगे तो ऐसी सूरत में दोनों तरफ से आप ही की जीत है यानी यह तेल महंगे होने की वजह से आप उनका इस्तेमाल कम करेंगे और जो तेल आप इस्तेमाल कर रहे हैं वो भी सेहत के लिए फायदा है एक आम आदमी रोजाना औस्तन 80 ग्राम तेल इस्तेमाल करता है जो कि तकरीबन 720 कैलोरीज है कैलोरीज को बिजली की यूनिट समझी और अपने जिस्म को घर समझी लिहाजा इस घर को मामूल के काम के लिए रोजाना 1800 से 2500 यूनिट की जरूरत होती है इसलिए दोस्तों अगर कोई शख्स इससे ज्यादा कैलोरीज खाता है तो शुगर दिल जिगर खून की नालियों की सोजिश और मोटापे समेत कई बीमारियों का शिकार हो सकता है दोस्तों सिर्फ तेल से ही 720 कैलोरीज पैदा होती है दूसरी तरफ एक समोसे में चार कैलोरीज होती है एक पिज्जा सिलाईस में छह कैलोरीज होती है अब लोग उन चीजों को स्नैक्स के तौर पर खाते हैं फिर अलग से खाना खाते हैं और 80 ग्राम तेल भी मकदार में कम होता है निहारी हलवा पूरी चना मिठाई उन खानों की कैलोरीज बहुत ज्यादा होती है क्योंकि इसमें तेल चीनी रिफाइंड मैदा चिकनाई ये सब शामिल होते हैं ये सब गैर सेहत बख्श कैलोरीज हैं लिहाजा दोस्तों आप अपनी सेहत की हिफाजत के लिए जो फौरी कदम उठा सकते हैं वो ये है कि अब बाहर का खाना मुकम्मल तौर पर बंद कर दें अपने घर के खाने में सेहत बख्श चिकनाई का इस्तेमाल करें और यकीन करें दोस्तों अगर आप इस पर तीन हफ्तों तक पाबंदी से अमल करेंगे तो नतयज देख कर आप हैरान रह जाएंगे डॉक्टर साहब एक बात बताए ये जो हम बार बार वही तेल इस्तेमाल करते हैं यानी तेल को यूज करते हैं पकौड़े समोसे फिर फ्राइज के लिए तो क्या ये सही है नहीं भाई जब तेल सिया हो जाए बदबू आने लगे अझाक बनने लगे तो समझ लो कि वो तेल अब जहर है एक ही तेल को बार बार हीट करने से इसमें फ्री रेडिकल्स और कासनाजन बन सकते हैं कासनाजन यानी ऐसे माप दे जो जिसम में कैंसर पैदा कर सकते हैं घरेलू इस्तेमाल के लिए बेहतरीन उसूल यह है कि डीप फ्राइंग के लिए तेल को दो या तीन बार से ज्यादा इस्तेमाल न करें दोस्तों डीप फ्राई जिंदगी का हिस्सा बन सकता है लेकिन रोजाना की खुराक का हिस्सा न बनाए सही तेल का इंतखा करें दिल की हिफाजत करें और हफ्ते में सिर्फ एक दिन चीट करें हर दिन नहीं अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक का दीप फ्राई कर दें कमेंट्स में बताएं आपके घर में कौन सा तेल इस्तेमाल होता है और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए ताकि आइंदा भी हम आपके लिए किचन के राज और सेहत के खजाने खोलते रहें। दोस्तों मैं डॉक्टर एस एन इस वादे के साथ रुख्सत लेता हूं कि मैं आपसे इस चैनल पर एक नई और बहुत अच्छी वीडियो में दोबारा मिलूंगा तब तक अपना ख्याल रखें हंसते रहें मुस्कुराते रहें हर रोज कुछ नया सीखते रहें ताकि आप रह सकें हेल्थी हमेशा अल्लाह हाफिज